पल नाम का हूँ सुंदरता ने मेरा अब हद कर दी। पल नाम का हूँ सुंदरता ने मेरा अब हद कर दी। कन्या राशि का और अर्थ राजा पल कर दी। कन्या राशि का अर्थ और राजा पल कर दी। गैरों ने हमें सताने लगे इतने, गैरों ने हमें सताने लगे इतने। अब मैं औरों से भी मिलना बंद कर दी। अब मैं अपनों से भी मिलना बंद कर दी। अगर आप भी अपने नाम के शायरी बनवाना चाहते हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स दिया है, उसमें अपना नाम लिखें और वीडियो को लाइक करें और चैनल के सब्सक्राइब ज़रूर